changing, and that's the boss and Kala boss. Guys, check this. This is my PC. This is kabad and full kabad. So I change and return, and that's Kala boss is coming. Petrol khatam and barवाएंगे. भाई साहब हम आ चुके हैं अटक और ये इस भाई ने 2 नंबरी की है. देखे रेमेशे में निकाल लिया और अपना पीसी सेल करेंगे. ठीक है ना. शॉपकीपर के साथ करने जा रहे हैं प्रैंक. हम पीसी बेचते हुए बाबा जी कोई ले रही नहीं है. इतना पुराना पीसी है. लोग हम आ चुके हैं और ये पीछे देख सकते हैं सुधा भाई डीलिंग आ रहे हैं. आप क्या बताएं आप कोई काम चला यहाँ पर आप क्या बना रहे हैं. दूसरा कौन सा लेना है? ये दूसरा कीजिए तो बाद में बस फिर इतना दे सकते हैं इसमें. ठीक है चलो दे. अब हम लेंगे न्यू पीसी, बिल्कुल न्यू. सो भाई ये चेक करो यार. पीसी चेक करो आप लोग यार. इनमें से कौन सा लेना चाहिए यार? आप क्या कहते हो यार? इनमें से एक पीसी लेंगे हम भाई साहब. तो बहुत ज़्यादा पीसी है. चेक करो आप यार. ये सारी दुकान ही पीसी वाली है और बहुत प्यारी दुकान है माशाल्लाह. न्यू पीसी ले लिया हम लोगों ने. तो आखिरकार भी पुराना बेकी गया है और न्यू ले लिया. ये चेक कर सकते हैं. अब पीसी ले लिया. अब बारी है हेडफोन्स की भाई लोग. हेडफोन्स ये 3400 रुपये 3900 रुपये और बाकी इनके ऊपर प्राइस जितनी है. लेकिन देख ले आपको जो पसंद है कोई इशू नहीं. ठीक है EMI ठीक है. तो वो उसने फेक लगाई थी. ठीक है तो ये आप करेंगे ना अपडेट करेंगे तो फिर उल्टा लगा. ओ भाई काले वाह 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 भाई साहब. रात का टाइम है और बहुत देर लग चुकी है हमें. मतलब बहुत देर हो चुकी है. तो अभी हम घर वापस जाते हुए काला बॉस ड्राइविंग करते हुए भाई साहब ये. सो लेट्स गो काला बॉस. भाई ये हमारा अटक. ये देख सकते हैं भाई लोग. फोन लिया हमने और एक पीसी लिया है भाई साहब. भाई घोड़ा चौक हॉर्स चौक बीच में काला बॉस. ये चेक कर सकते हैं भाई साहब. ओए ये देख आराम से यार. मैं सही पहनी हुई थी. वो रोड पे पड़ी है. रोड पे पड़ी है. जागे जल्दी कार जल्दी उठा ले. रुको पीसी गिरेगा. चला तो नहीं है. बाइको आ गया भाई. बाइको पेट्रोल पंप डीजल गैसोलीन सब कुछ दस्तयाब है इधर. तो भाई साहब हमने लिया ब्लडी के हेडफोन्स. तो वो हम आपको दिखाए थे हमने शॉप पर. तो भाई साहब बहुत मजा आने वाला है. बहुत मजे का गेमिंग एक्सपीरियंस होगा हमारा इसके साथ. भाई खुरक चिड़िया कैसे बोलते काले बॉस? ये बोलते काश भाईजान देखो एक दिन वो आएगा जब हमारी भी शादी होगी. बात बिगड़ी. ये पता नहीं है क्यों बिगड़ी थी. ये बात क्यों बिगड़ी. सो भाई साहब काले बॉस की ड्राइविंग चेक करो. ये आ रहे हैं आप. ये देखो अपने से बड़े सर पे टोपी पहन के फिर रहे हैं. ये चेक करें इतना बड़ा टोपा है इनका. टमाटम और भाई ये आ रही है 11222211 सॉरी 151515 कॉल करो 15 पर 15 आते हुए. ला ली दूध की कटोरी सुते आगे बोलो लोरी बाहों में आजा गोरी. थार का बाद संजवाल पहुंचने वाले हैं और बम संजवाल कैट के बहुत ज्यादा करीब भाई साहब. बहुत ज्यादा करीब जिसे कहते हैं ना. बहुत ज्यादा करीब. और ये पेट्रोल पंप आ गया बाबा जी. हेलमेट पहन काला बॉस दोबारा से 2 नंबरी करते हुए. ये देखो भाई. ये देखो यार. ये 2 नंबरी करेंगे. अभी हेलमेट पहनेंगे. ये देखो इन्होंने हेलमेट. ये चेक करो. और सर पे इतना बड़ा टोपा है कि इनका हेलमेट सर में नहीं आ रहा यार. ये देखो प्रैंक हो गया भाई काला बॉस के साथ. भी नहीं है ना. ओ दिल दिया गल्ला. बैरियर आ गया. अभी वीडियो स्टॉप करेंगे भाई लोग. भाई रुको मुझे लेके जाओ यार. लेके जाओ. We are in Sajwal Kit. Welcome in Sajwal Kit बाबा जी.
मैं यार अफजल और काला बोस यार। खुशबू लाजमी लगानी भाई, खुशबू के बगैर है ना तो यार भाई बाइकाट कर देंगे आपके साथ, ठीक है ना भाई। ऐसी खुशबू होनी चाहिए कि यार पास जो बंदा खड़ा हो ना वो बेहोश हो जाए। ओके सो भाई साहब वी आर इन 3G ओए काले ओए चलत नहीं होया वा हेडफोन ला के गेम खेलता बाबा जी। अभी हम घर आ चुके हैं, ये 3G आ गया भाई साहब। 3G हो भाई 3G